सबसे पहले तो धन्यवाद करते हैं सारी संगत का मोर्चे का जिन्होंने लगातार तीन साढ़े तीन महीने से लगातार आवाज़ उठाई है हमारी रिहाई के लिए बहुत लंबे टाइम तक रेलवे ट्रैक भी जाम रखा एक महीने से मेरे को लगता है साथ इतिहास में ना इतना लंबा टाइम किसी की रिहाई के लिए बंद हुआ होगा उसके बाद चाहे एम का गिराव हो गया एम का गिराव हो गया और उसके बाद जो कल की कॉल है वो भी सबने बहुत अच्छे तरीके से निभाई तो सबका धन्यवाद करना चाहते हैं और अपने वकील साहिबान का रोहित जैन जी का जो पिछले पाँच साल से हमारी लड़ाई लड़ रहे हैं तो सबका धन्यवाद है ये लड़ाई लड़ते रहेंगे ठीक है किसानी की लड़ाई है अपने हकों की लड़ाई है सचक की लड़ाई है बाबे नान ने सिखाया हुआ है, भी हाँ अपने सचक के पीछे लड़ना है ठीक है सचक पीछे अगर लड़ाई की लड़ाई के पीछे मरना भी पड़ गया सीध भी होना पड़ गया तो सीध भी हो जाएंगे और पीछे हड़ने का सवाल पैदा नहीं होता किसानी की लड़ाई लड़ाई और एम एस पी गंटी कानून और कर्जा मुक्ति की लड़ाई ऐसी लड़ते रहेंगे जो भी आगे कोल होगी जैसे पहले पगइया ऐसी सिर चढ़ के पूरा उसे अपना सारी कोलों को ऐसे ही पूरा करेंगे सारे के सारे रल मिल के तो सबका धन्यवाद मुसीबतें जेल है जी जेल जेल की तरीके से काटते हैं मुसीबतें हैं मुसीबतें है, भी अब इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं किसानों की लड़ाई लड़ तो मुसीबतें भी झेलनी पड़ती हैं बाकी बाबे नानक के फलसफे अंदर चल रहे हैं अंदर सारे भाई हैं एक दूसरे के ठीक है एक थाली में खाना खाते हैं सारे के सारे है ना तो ये तो बबे नानक ने सिखाया मनुष्य है मनुष्य का साथी है मनुष्य के दुख सुख में सहयोग करना है ना तो अंदर भी ठीक है माहौल बढ़िया है पर है भी ये भी थोड़ी भी जो भी है दिक्कतें हैं ना जेल का जो जैसी जेल होती है जेल तो जेल की तरह ही होती है ना तो कोई दिक्कत नहीं है कोई हौसले में कमी नहीं आई हमारे है ना वैसे ही हौसले बुलंद हैं जैसे यह पहले यहाँ से अंदर गए थे ना या फिर संभू मोर्चे भी होते थे ऐसे ले हौसले आ जाए बाकी कल हौसला कल की रैली के अंदर जब भाषण देंगे तो हौसला पूरा दिखाएंगे दबा तो लेकर तो ये कहना चाहते हैं कुछ कौम के अपनी कॉम के है ना जो गद्दार है ना जो अंदर लगे हुए हैं ना चाहे वो सी के अंदर हो गए नाम भी लेना चलो छोड़ो क्या लेना नाम है ना जो सी इंस्पेक्टर है पता ही है सबको उनका है ना जिन्होंने पहले भी करनाल के अंदर जो लाठी चार्ज किया था किसानों के ऊपर ठीक है वो कौम के गद्दार है ना उन्होंने जो थर्ड डि, थर डिग्री किया जो पर्सनल कुंद निकालते हैं ना तो हैं कौम के गदार कोई दिक्कत नहीं है कि फिर क्या हो गया कुछ भी कर लिया हमारे साथ हमारे हौसले थोड़ी डाउन कर सकते हैं ठीक है जेलें काट ली ठीक है सद, सद भी सैली है ना पर हौसले में कोई कमी थोड़ी है हमें ड्रा थोड़ी दी है इन्होंने या कोई हमें झुका थोड़ी दिया है कोई पीछे थोड़ी हटा दिया हमें भिह हाँ इस काम से हमें पीछे हटा देंगे दस बार और सामने जेल है यहाँ पे माथा टेक के जाते हैं अगर सारी उम्र भी जेल काटनी पड़गी ना अपने सच्चा के लिए सारी उम्र काट के चला जाऊंगा पर पीछे हटने का सवाल पैदा पाकिस्तानों को मैसेज है जी कल के लिए कल सतारह तारीख को अनाज मंडी के अंदर ਜਿਆਦਾ ਤੋਂ ਜਿਆਦਾ ਸੰਖਿਆ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚੇ ਸਭ ਕਰਦੇ ਨੈਬਾਦ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਅੱਗੇ ਕਿ ਜਰਨ ਮੀਤੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਕੂਚ ਕੀ ਉਹ ਵੀ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਸਭ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਸੱਚ ਕੀ ਲੜਾਈ ਲੜਨੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੀਰਤੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਆਂ ਬਾਬਾ ਜੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣਾ ਅਸੰਖਿਆ ਚ ਕਰਨ ਨੂੰ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਨਾਜ਼ਮੰਡੀ ਚ ਸਭ ਤੋਂ ਪਹਿਲੇ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦੇ ਆਂ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਦਾ ਮੋਰਚੇ ਦਾ ਜਿਨੋ ਨੇ ਲਗਾਤਾਰ 3 3.5 ਮਹੀਨੇ ਸੇ ਲਗਾਤਾਰ ਆਵਾਜ਼ ਉਠਾਈ ਹੈ ہماری ਰਿਹਾਈ ਕੇ ਲਈ बहुत लंबे टाइम तक रेलवे ट्रैक भी जाम रखा एक महीने से मेरे को लगता है साथ इतिहास में ना इतना लंबा टाइम किसी रिहाई के लिए बंद हुआ होगा उसके बाद चाहे एम का गिराव हो गया एम का गिराव हो गया और उसके बाद जो कल की कॉल है वो भी सबने बहुत अच्छे तरीके से निभाई तो सबका धन्यवाद करना चाहते हैं और अपने वकील साहिबान का रोहित जैन जी का जो पिछले पांच साल से हमारी लड़ाई लड़ रहे हैं तो सबका धन्यवाद है ये लड़ाई लड़ते रहेंगे ठीक है किसानी की लड़ाई है अपने हकों की लड़ाई है सचक की लड़ाई है बाबे नानक ने सिखाया हुआ है भी हाँ अपने सचक पीछे लड़ना है ठीक है और सचक पीछे अगर लड़ाई की लड़ाई के पीछे मरना भी पड़ गया सीध भी होना पड़ गया तो सीध भी हो जाएंगे और पीछे हटने का सवाल पैदा नहीं होता किसानी की लड़ाई ताने है। ताने है ता... ता... लड़ाई और गारंटी कानून और कर्जा मुक्ति की लड़ाई ऐसे ही लड़ते रहेंगे जो भी आगे कोल होगी जैसे पहले पगइया ऐसी सिर चढ़ के पूरा उसे हमारा सारी कोलों को ऐसे ही पूरा करेंगे सारे के सारे रल मिल तो सबका धन्यवाद मुसीबतें जेल है जी जेल जेल की तरीके से काटते हैं मुसीबतें हैं मुसीबतें भी अब इतिया इतनी बड़ी लड़ाई लड़ रहे हैं किसानों की लड़ाई लड़ तो मुसीबतें भी झेलनी पड़ती हैं बाकी बाबे नानक के से भी अंदर चल रहे हैं अंदर सारे भाई हैं एक दूसरे के ठीक है एक थाली में खाना खाते हैं सारे के सारे है ना तो ये तो बा नान के नहीं सिखाया भी हाँ मनुष्य मनुष्य का साथी है मनुष्य के दुख सुख में सहयोग करना है ना तो अंदर भी ठीक है माहौल बढ़िया है पर है भी ये भी थोड़ी भी जो भी है दिखते हैं ना जेल का जो जे, जैसी जेल होती है जेल तो जेल की तरह ही होती है ना तो कोई दिक्कत नहीं है कोई हौसले में कमी नहीं आई हमारे है ना वैसे ही हौसले बुलंद हैं जैसे पहले यहाँ से अंदर गए थे है ना या फिर संभू मोर्चे भी होते थे ऐसे ले हौसले आ जाए बाकी कल हौसला कल की रैली के अंदर जब भाषण देंगे तो हौसला पूरा दिखाएंगे दबा तो, तो लेकर तो ये कहना चाहते हैं कुछ कौम के अपनी कौम के है ना जो गद्दार है ना जो अंदर लगे हुए हैं ना चाहे वो सीआईए के अंदर हो गए नाम भी लेना चलो छोड़ो क्या लेना नाम है ना जो सीआईए इंस्पेक्टर है पता ही है सबको उनका है ना जिन्होंने पहले भी करनाल के अंदर जो लाठी चार्ज किया था किसानों के ऊपर ठीक है वो कौम के गद्दार है ना उन्होंने जो थर्डी थर्टी डिग्री किया जो पर्सनल कुंदक निकालते हैं ना तो है कौम के गद्दार कोई दिक्कत नहीं आएगी फिर क्या हो गया कुछ भी कर लिया हमारे साथ हमारे हौसले थोड़ी डाउन कर सकते हैं ठीक है जेलें काट ली ठीक है सद, सद भी तदतली है ना पर हौसले में कोई कमी थोड़ी है हमें ड्रा थोड़ी दी है इन्होंने या कोई हमें झुका थोड़ी दिया है कोई पीछे थोड़ी हटा दिया हमें भिह इस काम से हमें पीछे हटा देंगे दस बार और सामने जेल है यहाँ पे माथा टेक के जाते हैं अगर सारी उम्र की जेल काटनी पड़गी ना अपने अपने सच्चा के लिए सारी उम्र काट के चला जाऊंगा पर पीछे हटने का सवाल पैदा ਸੋਨਹਾਰਾ ਪਾਕਿਸਤਾਨ ਨੂੰ ਕੋ ਮੈਸੇਜ ਹੈ ਜੀ ਕੱਲ੍ਹ ਕੇ ਲਈ ਕੱਲ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਨਾਜ ਮੰਡੀ ਦੇ ਅੰਦਰ ਜਿਆਦਾ ਸੇ ਜਿਆਦਾ ਸੰਖਿਆਵੇਂ ਪਹੁੰਚੇ ਸਭ ਕਰ ਦਿਨ ਨੈਬਾਦ ਵੀ ਕਰਨਾ ਹੈ ਔਰ ਅੱਗੇ ਕੀ ਜਰਨ ਨੀਤੀ ਹੈ ਦਿੱਲੀ ਕੂਚ ਕੀ ਉਹ ਵੀ ਬਣਾਣੀ ਹੈ ਸਭ ਨੇ ਰਲ ਮਿਲ ਕੇ ਔਰ ਆਪਣੇ ਹੱਕ ਸੱਚ ਕੀ ਲੜਾਈ ਲੜਨੀ ਉਹ ਸਾਰੇ ਕੀਰਤੀ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਹੱਥ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦੇ ਆ ਬਾਬਾ ਜੀ ਵੱਧ ਤੋਂ ਵੱਧ ਆਪਣਾ ਅਸੰਖਿਆ ਜੀ ਕੱਲ ਨੂੰ 17 ਤਰੀਕ ਨੂੰ ਅਨਾਜ ਮੰਡੀ ਚ